The Trust Institution, respected Principal Dr. Piyush Jain sir, our Department Head Professor K. U. Shah sir, our TNC Member of Civil Department Professor Nikunj Ashrani sir, all staff members and dear students of our S.A.N. Patel Institute of Technology and Research Center, Umra. Myself, Dr. Damayanti G. Badha, Training and Placement Officer of S.A.N. Patel Institute of Technology and Research Center, Umra. Welcome you all in behalf of our institute. In this pandemic, when students are about to complete their graduation and worried for employment, at that time, our institute with students to guide them and to motivate them. Our institute organized many technical events consistently for students to gain knowledge in various aspects of life. Today, training and placement cell of our institute is organized this webinar to boost confidence of students and make them aware about training and recruitment process in various government sectors. I am here to welcome Mr. Hemant Shah sir, who is one of the leading personality in Mankind Academy with us to guide our students. But before giving speaker introduction, I would like to request our principal sir to share institute information with speaker. But due to very important EICT meeting, sir is not with us, but sir convey his best wishes for us. So I will share few words about institute. Vidya Bharati Trust is a name associated with education for more than 3 decades near Bardoli of Surat district and has now evolved as a symbol of quality education. In our Vidya Bharati Trust, there are 7 different campuses. S.A.N. Patel Institute of Technology Degree College, B.V. Patel Institute Diploma Studies, Sri N.L. Patel College of Pharmacy, Vidya Bharati Trust College of PBN BCA, Srimati P.N. Patel College of Education B.Ed., Vidya Bharati Trust College MCA, Vidya Bharati Cooperative Credit Society. And in our S.A.N. Patel College, there are 6 undergraduate courses: Chemical Engineering, Civil Engineering, Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics and Communication Engineering, and Mechanical Engineering. As well, 3 PG courses in Civil Construction Engineering and Management, in EC, Signal Processing and Communication, and in ME, Mechanical Production Engineering. Our institute, since last 13 years, our students are getting gold medals from GTU by competing with the different institute students of whole GTU from our Gujarat. Our institute is conducting many such seminars and so many good activities for students' development. So this is a small brief profile of our institute. But when Civil Engineering Department is organizing such nice event for our students, so I will be happy on behalf of our head K. U. Shah sir to introduce our department introduction in a few words. So the Civil Engineering Department is running Bachelor of Engineering course since 2009, having the current intake of 126, and postgraduate ME program since 2012 with 18 seats. The prime goal of the department is to bridge the gap between rapidly expanding technology demands with innovation, research based by using skilled, quality conscious approach to achieve an admirable grip in the academic field of civil engineering. The branch imparts a wide range of technical education, like starting from fundamentals to advanced methodologies of civil engineering field. It offers bright and promising career opportunities in professional advancement. The Department of Civil Engineering ensures that the students have the opportunity to work with latest technologies and equipment, along with innovative thinking, and to get exposed to prevailing civil engineering projects on the field as well as in industries. So this was the small profile of our department. No doubt department have many more achievements, but due to time constraint, I have only a few words to share with you all. Now I would like to request Civil Department TNP member Nikunj Ashrani sir to give introduction of speaker to start the session. Sir. Thank you, ma'am, for giving me this opportunity to introduce the speaker. Mr. Hemant Shah, sir, who is a senior faculty of Banking Academy and having, I think, 10 years or more than 10 years of experience in competitive exam fields.
Sir's resume includes big data, so I request speaker sir to introduce our audience and can start the session. Thank you. Over to you, sir. Hello. Am I audible? Yes, perfect, sir. Okay. Thank you so much, sir. Thank you so much, madam, for handing over the mic. सबसे पहले तो मैं हेमंत शाह आप सब लोगों का यहाँ पर जितने भी लोग जुड़े हुए हैं प्रिंसिपल सर डॉक्टर दमयंती मैडम निकुल सर और सारे बच्चे बराबर उन सब लोगों का मैं हेमंत शाह बैंकिंग एकेडमी की ओर से हार्दिक स्वागत करता हूँ वेलकम एवरीवन सेकंड चीज लेट मी क्लियर द वन थिंग वेरी क्लियर आई थिंक हिंदी इंग्लिश में बात करेंगे दैट वुड बी कंफर्टेबल आई थिंक है ना चलो हाँ अब सबसे पहले तो लेट मी क्लियर वन थिंग नो डाउट टुडे यू वुड बी टोल्ड हो सकता है कि आप लोगों को आज बताया होगा कि कहीं एक वेबिनार जैसा होने वाला है अगर यही चीज फिजिकल में होती तो हम लोग इसको सेमिनार बोलते बराबर तो पहली चीज मैं बहुत क्लियर कर देता हूँ ये कोई लाइक ऐसा बिल्कुल मत सोचिएगा कि कोई सेमिनार जैसी बातें करने वाले बराबर ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि कोई स्पीकर आएगा उसके बारे में एक डेढ़ घंटा बात करके चला जाएगा ऐसा बिल्कुल भी करने वाले नहीं सो दिस इज नॉट लाइक कोई सेमिनार जैसा नहीं है लेकिन इतना बोलूंगा क्या कि इट कैन बी ये जो आज का हम सेशन अरेंज कर रहे हैं इट कैन बी अ मार्केटिंग ऑफ योर करियर आप आने वाले फ्यूचर के अंदर बहुत जल्द ग्रेजुएट होने वाले हो बराबर तो ये सिनारियो के अंदर आप अपने आप को मार्केट के अंदर कहां प्रोजेक्ट कर सकते हो उसके रिगार्डिंग हम लोग बात करेंगे बराबर तो बिल्कुल कोई मैं दूसरी कोई एक पर्सन की बाहर की बात नहीं करूंगा वी विल बी टोटली टॉकिंग अबाउट द करियर दैट यू कैन मेक इन अ वेरियस वेरियस गवर्नमेंट सेक्टर बहुत सारे गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर कहां कहां आप अपने करियर को प्रोजेक्ट कर सकते हो उसके रिगार्डिंग बात करेंगे और मैक्सिमम में ट्राई करूंगा सेशन को 11 बजे तक 50 से 55 मिनट के अंदर सेशन को खत्म कर देंगे बराबर और बहुत बहुत इंटरेस्टिंग सेशन होगा अगर अच्छी चीजें जाननी है तो प्लीज मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि सेशन को लास्ट तक आप लोग जुड़े रहिएगा कुछ तो नई चीजें आपको जानने को मिलेगी बराबर हाँ सेकेंड चीज है हो सकता है कि देखो आप आई थिंक मेरे हिसाब से सारे बच्चे सिविल इंजीनियरिंग कर रहे हैं बराबर तो हो सकता है कि हम लोग आज आपके टेक्निकल फील्ड की बात नहीं करेंगे बट थोड़ा टेक्निकल फील्ड से भी अलग बहुत सारी ऐसी जगह है जहां पर हम हमारे करियर को देख सकते हैं तो वो ऐसी कौन कौन सी अपॉर्चुनिटीज है तो उसके रिगार्डिंग हम लोग बात करेंगे बराबर चलो तो पहले मैंने मेरा आज का जो पॉइंट है वो बहुत क्लियर कर दिया कि हम लोग किसके बारे में बात करेंगे वी विल ओनली टॉकिंग अबाउट द वेरियस करियर अपॉर्चुनिटीज इन गवर्नमेंट सेक्टर कि हम जैसे ग्रेजुएट लोग आने वाले टाइम के अंदर गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर कहां करियर बना सकते उसके रिगार्डिंग बात करेंगे अब सेकंड चीज आपके दिमाग में आता होगा कि सर वाई गवर्नमेंट सेक्टर बराबर अब देखो गवर्नमेंट सेक्टर को टारगेट करने का बहुत बड़ा रीजन है वो आपको अब भी रिसेंटली पता चल गया इन दिस कोरोना पैंडेमिक बराबर हाँ कोरोना पैंडेमिक ने एक चीज तो बता दी है सब लोगों को बराबर कोई कितनी भी बड़ी पोस्ट पे क्यों नहीं था प्राइवेट सेक्टर के अंदर सबको पता चल गया है कि आज गवर्नमेंट सेक्टर की मार्केट में क्या वैल्यू है बराबर तो देखो उसके एडवांटेज के बारे में तो मैं इतनी बात नहीं करूंगा क्योंकि वो सब बातें करने जाऊंगा तो मेरा जो मेन पॉइंट है ना आज आपको समझाना वो कहीं बाकी रह जाएगा बट इतना श्योर है कि भाई गवर्नमेंट सेक्टर तो देखो मैं तो इतना समझता हूं आज मैं ये फील्ड के साथ लास्ट 10 साल से जुड़ा हूं तो मैं इतना समझता हूं कि गवर्नमेंट सेक्टर को टारगेट करने के पीछे का जो एक सबसे बड़ा रीजन होता है ना वो होता है आपका लॉन्ग टर्म फ्यूचर बराबर क्योंकि देखो आज मार्केट में हम लोग कहीं पर भी जाएंगे नो डाउट हम लोगों को कोई ना कोई 2-5, 25, 50 हजार रुपया देने वाला तो मिल जाएगा लेकिन सबसे बड़ी जो सोचने वाली चीज है ना आज हमारे सामने वो क्या है कि हम लोग लॉन्ग टर्म फ्यूचर को नहीं देख रहे अभी हमारा काम कैसा है पता अभी देखो ग्रेजुएट होंगे ना तो भी सीधा हिसाब है कि हर बच्चा चाहता है कि 2 पैसा कमाना है बराबर और 2 पैसा कमाने के चक्कर में होता क्या है कि वी आर टारगेटिंग द शॉर्ट टर्म गेन हम छोटे छोटे गेन के पीछे भागेंगे क्योंकि भाई सीधा हिसाब है हमारे ऊपर बहुत बड़ा प्रेशर आने वाला है क्योंकि सीधा हिसाब है आज देखो हम लोग स्कूल में 12 साल पढ़े ऊपर से 4 साल इंजीनियरिंग कर देंगे 16 साल तक पढ़ाई की है तो डेफिनेटली हमारा फैमिली है हमारे आसपास वाले लोग है हर बच्चा हर पीपल हर इंसान हम लोगों से कुछ तो एक्सपेक्टेशन लेके चलेगा बराबर और वो वही सोचेगा कि भाई अब तू 2 पैसा कमा
तो ये तो सीधा सा हिसाब है, लेकिन देखो ये दो पैसा कमाने के चक्कर में हम क्या करेंगे पता है, छोटे छोटे शॉर्ट टर्म गेम के पीछे भागेंगे। लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर को टारगेट करने का जो सबसे बड़ा जो रीजन होता है ना, वो होता है आपका लॉन्ग टर्म गेम। क्योंकि आपको पता है कि गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर देखो, एक बार आप अपने करियर को प्रोजेक्ट करते हो ना, तो अंटिल एंड अनलेस यू रिटायर, जब तक आप रिटायर नहीं होते हो तब तक आपको सोचने की 1% भी आपके करियर के बारे में जरूरत नहीं पड़ेगी। बराबर, ये सबसे बड़ा एडवांटेज। यानी आपका जो करियर का ग्राफ होगा ना, जैसे मानो आप लोग एकदम जीरो से चालू कर रहे हो, तो वो कंटिन्यूअसली करियर का ग्राफ है, वो इंक्रीजिंग मोड में जाएगा। कभी गवर्नमेंट सेक्टर में ऐसा नहीं होगा, आपने कभी ऐसा नहीं सुना होगा कि इतने बड़े कोरोना पैंडेमिक के अंदर आपने कभी ऐसा नहीं सुना होगा कि कोई गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर जो बंदा काम कर रहा है उसको कभी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट से ऐसा मैसेज आता है कि काम करो, 2 महीने से कोरोना चल रहा है, हम आपकी सैलरी 10-10 हजार कर देते पर अगले महीने जो होगा वो समझ लेंगे। ऐसा गवर्नमेंट सेक्टर में कभी कभी आज तक नहीं हुआ है और आने वाले टाइम में कभी होने वाला है। बराबर, तो एक सबसे बड़ा एडवांटेज है वो आप अपने आप को एक सिक्योर जगह पे फील करते हो। बराबर, तो वो एक सबसे बड़ा एडवांटेज है कि देखो सिक्योरिटी तो है जॉब की, लेकिन साथ में क्या है, देखो सैलरी भी बहुत अच्छी देते हैं। बराबर, हर चीजों के बारे में डिस्कशन करेंगे, आप बिल्कुल निश्चिंत रहो। बराबर, अब देखो सेकंड चीज है कि आज हम लोग क्या है कि देखो इतने पढ़ाई कर रहे हैं, तो सबसे पहला तो देखो हमारा आज इतना हम लोग एजुकेशन लेते हैं, स्कूल में 12 साल पढ़े, 4 साल कॉलेज के कर दिए, 16 साल तक आज हम लोग पढ़ाई कर रहे, तो उसके पीछे का बेसिक मोटो क्या है? तो देखो एक ही मोटो है, क्या, कि बच्चे को फिनेंशियली इंडिपेंडेंट करना है, सीधा सा हिसाब है। पर आज भी देखो हमें बड़े लोग एडवाइस देते आके क्या बताए पता है, आज भी बुजुर्ग लोगों के पास जाते हो ना, तो वो हमें एक ही एडवाइस देते, क्या देते, कि हम लोग तो हमारी लाइफ में नहीं पढ़ पाए, लेकिन आप अच्छा पढ़िएगा और एक अच्छा करियर बनाइएगा। लेकिन आज हो चुका ऐसा है कि करियर की जो डेफिनेशन है ना, वो ही हम भूल गए। देखो एजुकेशन देने का बेसिक मोटो मैं समझता हूं तब तक वही होता है कि बच्चों को फिनेंशियली इंडिपेंडेंट करना, कि बच्चा कल उठ के 2 पैसा कमा पाए, मार्केट में 2 लोग उसको जाने, उसकी एक आइडेंटिटी बने, ये सिंपल मोटो है। लेकिन सोचने वाली बात आज यहां से ये है, आप सबको सोचना है, हम किसी के बारे में, मैं किसी के बारे में बुरा नहीं कहूंगा, किसी के बारे में अच्छा भी नहीं कहूंगा, बराबर, आपको सोचना है कि क्या आज ये सिस्टम से जब मैं बाहर निकलूंगा, जैसे मैं कॉलेज खत्म कर लूंगा, मैं सिविल इंजीनियर हो जाऊंगा, एक्स वाई जेड जो भी डिग्री आप पजेस करोगे, तो उनकी क्या मार्केट में ऐसी वैल्यू होगी कि कल उठ के कोई मार्केट के अंदर मुझे जाऊंगा तो 30-40-50-60-70 हजार सैलरी देने वाला कोई मुझे मिलेगा? ये क्वेश्चन है ना, हमें अपने आप को पूछना है। देखो ये बेसिक मोटो था हमारा पढ़ाई करने का, लेकिन अब देखो सिस्टम आज ऐसा बन गया है ना, पता है कि हम क्या करेंगे, जब एक सिस्टम में एंटर होते हैं ना, तब हमारे दिमाग में एक ही विचार होता है। जैसे मानो देखो मैं एक एग्जांपल देता हूं, जब बच्चा स्कूल में पढ़ाई करना स्टार्ट करता है ना, तो बच्चे के दिमाग में एक ही मेंटालिटी होती है, क्या, कि भाई स्कूल में आया हूं तो मुझे 12 साल तो पढ़ना ही है, कुछ भी हो जाए, वो मेंटली बिल्कुल प्रिपेयर्ड है, क्योंकि सिस्टम एक चल रहा है ना, हम बस ये सिस्टम को फॉलो करें। उसके बाद जैसे मानो आप लोगों ने देखो सिविल इंजीनियरिंग में एडमिशन लिया, अगेन यू आर वेरी वेरी प्रिपेयर्ड, मेंटली एकदम प्रिपेयर्ड होके आए हो, क्या, कुछ भी हो जाए इंजीनियर बनना है तो 4 साल तो पढ़ाई करनी ही करनी है। यानी देखो हम जब भी कोई एक सिस्टम में एंट्री लेते हैं तब इतने मेंटली प्रिपेयर्ड होके जाते हैं, और हमारा विचार देखो सिस्टम में एंट्री लेने के बाद क्या होता है पता, कुछ भी करके उसको खत्म करने का विचार है। लेकिन हमने कभी ऐसा आज तक नहीं सोचा है कि चलो आज मैं ये सिस्टम में एंटर हो रहा हूं, आज मैं सिविल इंजीनियरिंग करने जा रहा हूं, तो आगे जाके क्या मुझे यहां से कुछ ऐसा मिलेगा कि जिसके थ्रू मैं मार्केट में जाके 40-50-60-70 हजार मंथली कमा पाऊं, ऐसा कभी हमने विचार किया? ऐसा हमने, मेरी बात, तो ये चीज है ना, ये हमारा सबसे पहला टारगेट है एजुकेशन सिस्टम का, कि आपको 2 पैसा कमाना उसका विचार करना है, ऐसा विचार हमें कभी नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि अभी तो हमारे दिमाग में एक ही विचार कर रहा है, सब कुछ भी हो जाए पहले सिविल इंजीनियरिंग खत्म करने तो बाद में सोचेंगे, बस यही पर देखो हम लोग है ना पीछे है। बराबर, आज देखो हम लोग न्यूज़पेपर में पढ़ते, आप जैसे 20 साल के 21 साल का लड़का है वो आईएएस ऑफिसर बन जाता है, 21 साल की कोई लड़की है वो पुलिस इंस्पेक्टर बन जाती है, आप मेरी बात को समझ रहे हो? तो उसके पीछे का कोई तो रीजन होगा ना। अब 21 साल की लड़की आईएएस ऑफिसर बन जाती है तो इसका मतलब क्या हुआ
उसने अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं कोई तो एक ऐसा स्टेज आया होगा जहां अपने करियर के बारे में सोचा होगा। ऐसा तो है नहीं कि भाई कल उसको विचार आया कि भाई मुझे आईएएस ऑफिसर बनना है और आने वाले 2 महीने में मैं आईएएस ऑफिसर बन जाऊं, ऐसा तो होगा नहीं। आज हम लोग देखो डेली पढ़ते हैं कि भाई 20 साल के बच्चे, 20 साल का कोई लड़के है, वो लोग वर्ल्ड कप जीत के आए। नो डाउट उन देखो भाई करियर इज समथिंग, आप कहीं पर भी करियर बनाओ, चाहे आप क्रिकेटर बनते हो, चाहे आप फुटबॉलर, कुछ भी बनते हो, करियर इज समथिंग। मैं इतना समझता हूं कि वहां से आपको एक प्रेस्टीज मिले और आप 2 अच्छे पैसे कमाओ, मार्केट में लोगों आप मार्केट में 2 लोग आपको अच्छी तरीके से पहचाने, यही एक करियर होता है ना। तो अब आप सोचो कि जो बच्ची 21 साल की लड़की है वो आईएएस ऑफिसर बन जाती है, तो कहीं ना कहीं तो लाइफ में एक ऐसा स्टेज आया होगा ना जहां पर उसने अपने करियर के बारे में कुछ तो सोचा होगा। बराबर, ऐसा तो है नहीं कि कल विचार आया और 2 दिन के बाद 2 महीने के अंदर वो आईएएस ऑफिसर बन गई, ऐसा तो बिल्कुल होने वाला नहीं। तो बस देखो आज का सेशन है ना, वो मुझे आपको यही चीजों के बारे में डिस्कशन करना, मुझे आपको बहुत सारे नए नए विचार देने। बराबर, ऐसा नहीं है कि भाई देखो भाई सिविल इंजीनियरिंग के अंदर आज हम लोग आए हैं तो मेरे लिए सब कुछ यही है, नहीं ऐसा नहीं है। बहुत सारी हटके चीजें हैं जो आप लोग अपने करियर में अभी से राइट नाउ सोच सकते हो, समझ में। लेकिन सोच हमें अभी बनानी पड़ेगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा कि आप के पहले ग्रेजुएशन खत्म करो और उसके बाद उसके बारे में सोचो। और उसके पीछे का देखो एक ही रीजन है, अगर आप बाद में भी ये चीजों के बारे में सोचोगे तो होगा क्या पता है? तब हमारे पास पेशेंस नहीं होगा। अभी तो हमारे पास क्या है, टाइम है। आप जो चीज चाहते हो ना वो कर सकते हो। दिस इज द राइट टाइम टू एग्जीक्यूट योर प्लान, अपने करियर को आगे बढ़ाने का जो प्लान बनाना है ना, तो उसके लिए दिस इज द गोल्डन टाइम, मैं बोलूंगा दिस इज द गोल्डन अपॉर्चुनिटी दैट यू हैव। बराबर, तो हमें अभी से थोड़ा सोचना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग अभी देखो थर्ड ईयर के अंदर हो, कुछ बच्चे थर्ड ईयर वाले जुड़े होंगे, कुछ बच्चे फोर्थ ईयर वाले जुड़े होंगे, तो उनके पास ये राइट टाइम है अपने करियर के बारे में सोचना कि आगे जाके 2 पैसा कैसे कमाएंगे। बराबर, तो अब देखो मैं आपको ये सब चीजों के बारे में बताऊंगा कि सर अब हम लोग कहां। तो देखो बहुत सारी आप जैसे लोगों के पास गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर हर साल, आप बिलीव करो या नहीं करो, हर साल गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर कम से कम टोटल 2 से लेके 3 लाख लोगों का रिक्रूटमेंट होता है। आप बिलीव नहीं करोगे मेरे नंबर्स पे, मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा, टेंशन मत लेना। एवरी ईयर कम से कम 2 से 3 लाख लोगों को रिक्रूट किया जाता है, मैं कम से कम बात कर रहा हूं। और सेकंड चीज है, देखो मेरा एक लिमिटेशन भी होगा आज के सेशन में, क्या कि मैं सारे सेक्टर के बारे में तो बात नहीं कर पाऊंगा, लेकिन आपके लिए जो अभी राइट नाउ बेस्ट है, बराबर, जहां कम से कम टाइम में अगर आप थोड़ा सा भी एफर्ट लगाते हो तो वहां पर आप अपने करियर को देख सकते हो, वैसी अपॉर्चुनिटी के बारे में बात करेंगे। बाकी अगर मैं गवर्नमेंट के हर सेक्टर को टारगेट करने जाऊंगा ना, तो ये सेशन लगभग 2.5 से 3 घंटे का सेशन होता है। बराबर, तो उतना हम टारगेट नहीं करेंगे, आप बिल्कुल टेंशन मत लो, आपके लिए जो बेस्ट होगा ना उसके ऊपर हम लोग बात करेंगे। ओके, चलो तो अब देखो हम शुरू करने जा रहे हैं। अब बिना कुछ ज्यादा आगे पीछे की बात किए हुए डायरेक्टली अब मैं आता हूं अपॉर्चुनिटीज के ऊपर। हम चलते हैं कहां पर कि हम जैसे लोग कहां कहां करियर को बनाएंगे। चलो तो पहली जो अपॉर्चुनिटी देखो गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर आपके पास जो आएगी ना, वो है एक है बैंकिंग सेक्टर, सुन लेना। बराबर, बहुत सारे में जितने हो सके उतने मैक्सिमम सेक्टर के ऊपर बात करेंगे, एकदम टू द डिटेल में भी जाएंगे, थोड़ा थोड़ा एक एक चीजों को अच्छे लेवल पे समझेंगे। चलो तो सबसे पहले बात करते हैं कि सर बैंकिंग सेक्टर। अब देखो व्हाई बैंकिंग सेक्टर, तो देखो सबसे पहले मैं बैंकिंग सेक्टर को टारगेट कर रहा हूं ना, तो उसके पीछे का एक बहुत बड़ा रीजन है, क्या पता है? तो बैंकिंग सेक्टर के अंदर जो रिक्रूटमेंट होता है ना, उसका जो प्रोसेस होता है ना, वो इतना ट्रांसपेरेंट प्रोसेस है और इतना सिस्टमेटिक प्रोसेस है कि आप उस पे, आपको ऐसा भी नहीं होगा कि सर ऐसा भी वास्तव में होता है। सबसे अगर पूरे इंडिया के अंदर जितने भी गवर्नमेंट सेक्टर है, बराबर, उसके अंदर जहां जहां पर भी रिक्रूटमेंट होता है, तो उसके अंदर अगर सबसे कोई बेस्ट रिक्रूटमेंट का अगर कोई सेक्टर होता है ना, तो वो है बैंकिंग सेक्टर। उसके पीछे का रीजन देखो, सबसे पहले तो अपॉर्चुनिटी वहां पर आपको बहुत ज्यादा मिलती है। अब आप मानोगे या नहीं मानोगे, गूगल का जमाना है, आप गूगल पे जाके सर्च करिएगा, हर साल बैंकिंग सेक्टर के अंदर कम से कम, आप बिलीव नहीं करोगे,
40,000 से लेके 50,000 लोगों को एवरी ईयर सुन लेना गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर रिक्रूट किया जाता है, कम से कम 40,000 से 50,000 लोगों को एवरी ईयर। आप गूगल पे खाली सर्च करना नंबर ऑफ पीपल रिक्रूटेड इन वेरियस बैंक इन 2019, 2018, 2020, आप सर्च करिएगा, आपको डेटा एग्जैक्ट मिल जाएगा। हर साल 40,000 से 50,000 लोगों का रिक्रूटमेंट है। अब देखो होता क्या है पता है, हर साल इतना बड़ा बड़ा रिक्रूटमेंट आता है लेकिन लैक ऑफ अवेयरनेस, आज हमारे पास कोई ऐसी अवेयरनेस ही नहीं है, हम लोगों को कोई गाइड करने वाला ही नहीं है और इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी हमारे हाथ से चली जाती है, बराबर। चलो तो अब देखो पहले बात करेंगे कि सर इतना बड़ा रिक्रूटमेंट होता है तो उसके अंदर क्या क्या होता है। तो देखो जनरली अगर आप लोग देखो पहले तो बैंकिंग सेक्टर में करियर बनाते हो तो आपके पास देखो कैसे करियर ऑप्शन होते, तो वहां पर जनरली देखो आप लोगों के पास दो करियर ऑप्शन होते, एक आता है जिसको हम लोग बोलते हैं बैंक असिस्टेंट, बराबर, एक होता है वो कहलाता है बैंक असिस्टेंट कहलाता है, और दूसरा जो बैंकों के अंदर आपके पास अपॉर्चुनिटी करियर बनती है उसी को बोला जाता है पीओ। पीओ का फुल फॉर्म होता है प्रोबेशनरी ऑफिसर, उसी को हम लोग बैंक मैनेजर या तो बैंक ऑफिसर बोलते हैं। ऐसी जनरली देखो आपके पास दो करियर अपॉर्चुनिटीज होती है बैंकों के अंदर, एक आता है बैंक असिस्टेंट, दूसरा आता है बैंक ऑफिसर। चलो अब बात करते हैं कि सर इसके लिए क्या होता है, अगर मानो ये रिक्रूटमेंट आता है तो उसमें क्या क्या चीजें होती है। देखिएगा तो सबसे पहले तो कितना कौन कौन सा रिक्रूटमेंट आता है गवर्नमेंट बैंकों पे, मैं उस पर बात करूंगा, सुनिएगा। तो सबसे पहले आपने एक बैंक का नाम सुना होगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया SBI का नाम सुना, बराबर। तो एवरी ईयर स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर करीबन 12,000 से 15,000 लोगों को एवरी ईयर अकेली स्टेट बैंक ऑफ इंडिया रिक्रूट करती है, सुन लेना, बराबर। एक काम करते देखो, मैं मेरे पास एक अच्छा सा प्रेजेंटेशन बनाया है तो उसको मैं एक बार शेयर करता हूं ताकि आप लोगों को समझ में आ जाएगा, देखते जाना बराबर आप लोग, जस्ट अ वेट, मैं एक बार शेयर कर दूं। आई थिंक ये आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है, बराबर। चलो देखिएगा, अब सबसे पहले हम बात कर रहे थे देखो गवर्नमेंट सेक्टर, गवर्नमेंट बैंकों के अंदर जो रिक्रूटमेंट होता है उसके बारे में बात कर रहे थे, बराबर। तो उसमें देखो सबसे पहला जो रिक्रूटमेंट बनता है वो बनता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का रिक्रूटमेंट बनता है, बराबर। उसके बाद देखो पहले कौन कौन से रिक्रूटमेंट है, कम से कम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अंदर करीबन एवरी ईयर आप मानोगे या नहीं मानोगे 12,000 से 15,000 लोगों को जनरली रिक्रूट किया जाता है, सुन लेना। उसके बाद जो दूसरा रिक्रूटमेंट गवर्नमेंट बैंकों में बनता है ना, उसका नाम होता है, दिस इज कॉल्ड एज IBPS रिक्रूटमेंट। चलो अब आप बोलोगे सर ये IBPS क्या होता है, सुन लेना। तो IBPS है ना कोई बैंक का नाम नहीं है, IBPS है ना वो एक थर्ड पार्टी है, एक ऑटोनोमस बॉडी है। वो क्या काम करती है, तो जितनी भी गवर्नमेंट बैंक है एक्सेप्ट SBI को छोड़ के बाकी जितनी भी गवर्नमेंट बैंक है, जिसमें हमारा कौन सा हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, पंजाब नेशनल बैंक हो गया, बैंक ऑफ इंडिया हो गया, कैनरा बैंक हो गया, सिंडिकेट, बाकी जितनी भी गवर्नमेंट बैंक बची है उनका जो रिक्रूटमेंट है ना वो IBPS के थ्रू होता है, समझ में आया। इसीलिए ये रिक्रूटमेंट को नाम दिया है वो IBPS रिक्रूटमेंट नाम दिया है। तो IBPS है वो कोई बैंक नहीं है, कोई बैंक नहीं है, वो क्या है, एक ऑटोनोमस बॉडी है जो क्या काम करती है, गवर्नमेंट बैंकों के बिहाफ में रिक्रूटमेंट करती है। सब समझ में आ गई मेरी बात, ये दूसरा रिक्रूटमेंट है, सुन लेना। और उसके बाद एक तीसरा रिक्रूटमेंट जो बनता है, आप लोग देख रहे हो आपकी स्क्रीन पे, जिसपे नाम लिखा है IBPS-RRB रिक्रूटमेंट। तो आप बोलोगे सर ये RRB क्या है, तो RRB का फुल फॉर्म होता है रीजनल रूरल बैंक्स। अब आप बोलोगे सर ये क्या होती है, तो देखो आपने बहुत बार ऐसे बैंकों के नाम सुने होंगे, देखो मैं बैंक के नाम बताता हूँ, आपने नाम सुना होगा बड़ौदा गुजरात ग्रामीण बैंक, आपने नाम सुना होगा सौराष्ट्र ग्रामीण बैंक, यानी ये जितने भी ग्रामीण बैंक के जो नाम आप सुनते हो ना, ये आपकी सारी RRB से, ये रूरल बैंक से, बराबर। अब देखो ये रूरल बैंक है वो जनरली आपको देखो क्या सिटी के अंदर कम दिखाई देती है, उसके पीछे का देखो एक रीजन है, क्यों, क्योंकि ये बैंकों को है ना वो स्पेशली रूरल एरिया को टारगेट करने के लिए बनाया गया है। तो पर देखा जाए तो गवर्नमेंट बैंक ही तो है, तो उसके अंदर भी एवरी ईयर रिक्रूटमेंट होता है, सुन लेना।
तो ऐसे देखो तीन बड़े रिक्रूटमेंट है वो एवरी ईयर बैंकों में आते हैं, और ये तीनों तीन रिक्रूटमेंट के अंदर करीबन करीबन मैंने आपको बोला ना 40 से लेके 50,000 लोगों को हर साल रिक्रूट किया जाता डन। और हर एक रिक्रूटमेंट के अंदर देखो आप देख पा रहे हो, मैंने आपको बोला आपके पास दो करियर अपॉर्चुनिटी होती है, एक होता है बैंक असिस्टेंट, और असिस्टेंट को ही देखो हम लोग एज ए क्लेरिकल पोजीशन बोलेंगे, यहाँ क्लर्क दिख रहा है आपको बराबर, ये जो असिस्टेंट है वही क्लेरिकल पोजीशन है। और दूसरा बनता है वो पीओ, पीओ का मतलब देखो आपको दिख रहा है स्टेट बैंक ऑफ SBI के बाद नीचे पीओ लिखा है। और तीसरी एक और पोस्ट दिख रही है, आप बोलोगे सर तो ये SO क्या है, तो देखो SO का मतलब भी होता है दिस इज अगेन अ वन काइंड ऑफ ऑफिसर जैसा ही होता है, लेकिन ये है ना स्पेशलिस्ट ऑफिसर है। यानी अब आप बोलोगे सर स्पेशलिस्ट ऑफिसर क्या होता है, तो देखो बहुत बार क्या होता है कि बैंकों के अंदर एक स्पेशल कैटेगरी वाले ऑफिसर को अपॉइंट किया जाता है। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूँ, देखो बैंक के बिजनेस कर रही है तो क्या होगा, उनको फ्यूचर में मार्केटिंग करने की जरूरत पड़े तो दे नीड अ मार्केटिंग ऑफिसर। बैंकों के अंदर देखो सिस्टम को संभालने वाले ऑफिसर की जरूरत पड़े तो दे रिक्रूट अ ऑफिसर, उनको बोलेंगे IT ऑफिसर। यानी एक स्पेशल कैटेगरी वाले जो ऑफिसर होते हैं ना उसी को बोला जाता है SO। लेकिन SO एक ऐसा रिक्रूटमेंट है जिसमें हर बच्चा फॉर्म नहीं भर सकता है, हर बच्चा वो रिक्रूटमेंट में पार्टिसिपेट नहीं कर सकता, क्योंकि उसके लिए स्पेसिफिक डिग्री चाहिए। जैसे मानो कि मार्केटिंग ऑफिसर की वैकेंसी आई तो उसमें आपको होना पड़ेगा अ कैंडिडेट मस्ट बी अ MBA विथ, एक ऐसा कैंडिडेट होना चाहिए जिसने MBA विथ मार्केटिंग किया हो, स्पेसिफिक डिग्री वाले लोग। जबकि मैंने आपको दूसरी दो पोजीशन बताई, एक असिस्टेंट आता है और एक PO आता है, तो इसके अंदर क्या डिमांड है बताएं, तो इसमें कोई डिमांड नहीं होती है, यहाँ पर इनकी एक ही डिमांड है कि ये रिक्रूटमेंट का हिस्सा हर वो बच्चा बन सकता है जो कहीं ग्रेजुएट है, सुन लेना। तो अब आपको समझ में आ गया कि बैंकों के अंदर जितने भी मैं रिक्रूटमेंट के बारे में आपको बात कर रहा हूं उसमें सिंपल रिक्वायरमेंट क्या है, तो बच्चों का ग्रेजुएट होना जरूरी है, सुन लेना। और आने वाले देखो जो बच्चा फोर्थ ईयर में है अभी सिविल इंजीनियरिंग के अंदर, वो आने वाले 2-4 महीने के अंदर कहीं ग्रेजुएट होने वाला है, और जो बच्चा TY में है वो आने वाले 1-2 साल के अंदर कहीं ग्रेजुएट हो जाएगा। तो पहली रिक्वायरमेंट है कि कैंडिडेट का ग्रेजुएट होना जरूरी है। अब आप बोलोगे सर इसमें कोई परसेंटेज की डिमांड होती है, सुन लेना, परसेंटेज की 1% भी डिमांड नहीं है। यहाँ बैंकों के रिक्रूटमेंट में इतना देखा जाता है कि यहाँ आने वाला ग्रेजुएट, यहाँ आने वाला बंदा है ना वो पूरा ग्रेजुएट होना चाहिए, चाहे 35% ग्रेजुएशन में आए हो तो भी टेंशन नहीं है, और अगर मानो आप अपनी कॉलेज के गोल्ड मेडलिस्ट हो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, बैंक इतना देखेगी आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट है तो यू कैन डेफिनेटली अप्लाई, तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हो। डन। तो क्वालिफिकेशन क्या चाहिए वो मैंने आपको बता दिया, एनी ग्रेजुएट का मतलब BBA, BCom, BE, जो भी आपका ग्रेजुएशन का डिग्री होगा एनी डिग्री इज वैलिड बराबर। चलो अब चलते हैं कि चलो ये तो बात आपने सर अच्छी बता दी कि हम लोग इसको टारगेट कर सकते हैं, अब आते हैं कि सर ये रिक्रूटमेंट में होता क्या है। देखिएगा तो ये जितनी भी बैंकों की रिक्रूटमेंट आती है, जैसे मैंने SBI बताया, उसके बाद मैंने आपको IBPS बताया, उसके बाद मैंने आपको IBPS RRB बताया, बराबर, ये रिक्रूटमेंट के बारे में बात कर रहे थे। तो इसके अंदर क्या होता है, तो देखो क्या होता है, पहले तो ये एग्जाम आएगी ना उसका रिक्रूटमेंट बाहर निकलता, एक नोटिफिकेशन आता है बराबर। अब ये जब भी नोटिफिकेशन आएगा, कब आएगा, वो सारी चीजों का मैं डिस्कशन कर रहा हूँ, टेंशन मत लेना। तब सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, अगर आप ये रिक्रूटमेंट का पार्ट बनना चाहते हो तो सबसे पहले आपको उसके लिए अप्लाई करना पड़ेगा, यानी कि एक फॉर्म भरना पड़ेगा जिसके थ्रू आप लोग उसको अप्लाई कर रहे, उसी को बोलेंगे अप्लाई करना। जैसे आपकी यूनिवर्सिटी में कॉलेज में फाइनल ईयर की एग्जाम होती है तो आप फाइनल ईयर की एग्जाम का फॉर्म भर के अप्लाई करते हो ना, ये उसके जैसा, आपको एक एप्लीकेशन देनी है। पूरा सिस्टम है ना वो ट्रांसपेरेंट है, सब कुछ ऑनलाइन होता है, एवरीथिंग इज ऑनलाइन, फॉर्म भरने से लेके आपका एग्जाम वगैरह जो भी आएगा वो हर चीजें यहाँ ऑनलाइन होती है। समझ में आ रही मेरी बात? हाँ। तो पहले आपको फॉर्म भरना रहेगा, और जैसे फॉर्म भरना आपका खत्म हो जाएगा उसके बाद ये लोग क्या करेंगे, फॉर्म भरने की जब भी डेट खत्म होगी उसके लगभग 1.5 से 2 महीने के बाद आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा, सुन लेना, एक CWE, दिस इज कॉल्ड एज ए कॉमन रिटन एग्जामिनेशन, यहाँ लिया जाता है। अब आप बोलोगे सर तो फिर ये एग्जामिनेशन में क्या पूछेंगे, देखिएगा आप जैसे इंजीनियर्स लोगों के लिए तो ये चीज मैं तो समझता हूँ बिल्कुल बिल्कुल आसान है, आपके लिए ये चीजें बहुत आसान है,
उसके पीछे का रीजन अभी मैं बताता हूँ, देखिएगा। एक एग्जामिनेशन कंडक्ट की जाती है। अब ये एग्जाम के अंदर सर क्या क्या पूछेंगे, तो देखो ये एग्जाम के अंदर जनरली पांच सब्जेक्ट के ऊपर फोकस किया जाता है। कितने? पांच सब्जेक्ट। देखना कौन कौन से सब्जेक्ट में मार्क बताता हूं। सबसे पहला जो सब्जेक्ट बनता है उसका नाम है मैथ्स, बराबर। आई थिंक यहाँ हर बच्चा इंजीनियर जुड़ा है तो मैथ्स के साथ तो उसको वैसे भी पहले से लगाव है, बराबर। और यहाँ पर मैथ्स का मतलब सुन लेना, कोई इंजीनियरिंग वाला मैथ्स नहीं आएगा, आप बिल्कुल टेंशन मत लेना। यहाँ पर मैथ्स का मतलब आप अपने स्कूल के अंदर अप टू स्टैंडर्ड 10th, 10वीं तक जो मैथ्स पढ़ के आए हो ना, ये इसका पूरा सिलेबस है। 10वीं तक का मैथ्स याद दिलवाता हूं। स्कूल में आप एवरेज पढ़े होंगे, सिंपल इंटरेस्ट पढ़े होंगे, कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़े होंगे, प्रॉफिट एंड लॉस पढ़े होंगे, बोर्ड मास पढ़े होंगे, समझ में आया? बस ये आपके मैथ्स का पूरा सिलेबस है, 10वीं तक का मैथ्स। यहाँ कोई इंटीग्रेशन नहीं आएगा, यहाँ कोई डिफरेंशिएशन नहीं आएगा, या तो यहाँ कोई आपकी इंजीनियरिंग वाली मैथ नहीं आएगी। 10वीं तक का मैथ्स पहला सब्जेक्ट सुन लेना। फिर दूसरा सब्जेक्ट बनता है, उसका नाम है रीजनिंग एबिलिटी। अब आप बोलोगे सर रीजनिंग एबिलिटी के अंदर क्या आता है, तो जैसे देखो बहुत बार हम लोग न्यूज़पेपर वगैरह पढ़ते हैं तो उसके अंदर देखो ये छोटी मोटी पजल आती है। जैसे आपने सुना होगा मेरे मामा का चाचा का लड़का मेरे को क्या लगता है, ब्लड रिलेशन वाले क्वेश्चन आते, या तो आपने देखा होगा डिस्टेंस एंड डिरेक्शन वाले क्वेश्चन आते, या तो कोई छोटी मोटी आप लोग पजल सॉल्व करते हो। तो ये है ना, ये सारी चीजें आपको पूछी जाती है रीजनिंग के अंदर। तो रीजनिंग है ना एक बहुत लॉजिकल सब्जेक्ट है। अगर एक बार ये चीजों को आप अच्छे लेवल पे समझ लेते हो ना, तो लाइफ में कभी नहीं भूलोगे, उतना आसान सा सब्जेक्ट होता है रीजनिंग। ये दूसरा सब्जेक्ट हो गया। उसके बाद तीसरा सब्जेक्ट आता, दिस इज कॉल्ड एज अ फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स। अब आप बोलोगे सर फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर्स का मतलब स्कूल में आप जो बेसिक कंप्यूटर पढ़ के आए हो ना, वो कंप्यूटर का यहाँ ज्ञान चेक किया जाएगा। यहाँ कोई आपको प्रोग्रामिंग नहीं करना है, यहाँ पर कोई आपको हार्डवेयर का काम नहीं करवाएगा। कभी ऐसा नहीं बोलेंगे बैंक में जाके के बेटा ले ये सीपीयू को खोल के हार्ड डिस्क बाहर निकाल, ऐसी कंप्यूटर यहाँ नहीं पढ़नी है। यहाँ पर यू शुड हैव अ बेसिक नॉलेज ऑफ कंप्यूटर। ये तीसरा सब्जेक्ट। फिर चौथा सब्जेक्ट आता है, उसका नाम है जनरल अवेयरनेस। अब आप बोलोगे सर जनरल अवेयरनेस का मतलब क्या होना, तो नाम को ही आप स्प्लिट करोगे तो पता चलेगा। जनरली आप अपने आप को आसपास की दुनिया से कितना अवेयर रखते हो, तो ये चीजें है ना वो जनरल अवेयरनेस में पूछी जाती है। जैसे हो गया आपके न्यूज़पेपर के अंदर जो न्यूज आते हैं ना, तो उसके क्वेश्चंस ये सेक्शन में पूछे जाते हैं, ताकि चेक किया जाता है कि बच्चा आसपास की दुनिया से कितना अवेयर है। उसी को बोलते करंट अफेयर्स। मेरी बात आपको समझ में आ रही? ये चौथा सब्जेक्ट हो गया आपका जनरल अवेयरनेस। और पांचवा जो सब्जेक्ट का नाम बनेगा वो है इंग्लिश। चलो अब आप बोलोगे सर इंग्लिश का मतलब सुन लेना, यहाँ इंग्लिश का मतलब बिल्कुल ऐसा नहीं होता है। क्या पता है क्या कि भाई बैंकों में जाके मुझे इंग्लिश में बातें करनी है, बिल्कुल बिल्कुल ऐसा नहीं होता है। यहाँ इंग्लिश का मतलब ऐसा होता है कि कैंडिडेट शुड हैव अ बेसिक नॉलेज ऑफ इंग्लिश, वो इंग्लिश समझ सकता होना चाहिए, बोलना यहाँ पर 1% भी रिक्वायरमेंट नहीं है। डन। तो ऐसे कुल पांच सब्जेक्ट आते हैं जिसके ऊपर पूरा एग्जाम कंडक्ट किया जाता है। अब देखो ये एग्जाम का सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट क्या है पता है? ये एग्जाम का सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट ये है कि ये जो पूरे रिक्रूटमेंट में जो एग्जाम ली जाती है ना, ये प्योर ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन होती है। यानी क्या हुआ पता चला? हर क्वेश्चन दिया जाएगा और एक एक क्वेश्चन के अंदर पांच पांच ऑप्शंस दिए जाएंगे, एंड देन यू हैव टू चूज द राइट ऑप्शंस एज अ आंसर। खत्म। यहाँ पर आपको स्कूल कॉलेज की तरह कोई सप्लीमेंट्री वगैरह कुछ भी भरना नहीं है। ऑनलाइन आपका एग्जामिनेशन होगा, कंप्यूटर पे बैठ के क्वेश्चन आएगा, नीचे पांच ऑप्शन होंगे, क्वेश्चन को सॉल्व करो, आंसर टिक करो और आगे बढ़ो। प्योर रिक्रूटमेंट है, पूरा रिक्रूटमेंट है, वो ऑब्जेक्टिव टाइप एग्जामिनेशन पे होता है। डन। चलो ये बात आपको समझ में आ गई। तो देखो ये एक जनरल फॉर्मेट है, कोई भी बैंक रिक्रूटमेंट में हर जगह यही चीज होती है, चाहे SBI का रिक्रूटमेंट होए, चाहे IBPS का रिक्रूटमेंट होए, चाहे RRB का रिक्रूटमेंट। ओके चलो अब चलते हैं। चलो सर ये तो बात हमें समझ में आ गई है, अब क्या है? अब बात करते हैं कि सर सैलरी वगैरह का क्या हाल चाल है। देखो भाई कुछ भी करो, लास्ट में कहीं पर भी जाते हो बराबर, लेकिन ऐसा काम जो हमारे फेवर में हो, कुछ भी करो, हमारे लिए जो मैटर करता है वो है पैसा,
बराबर। चलो तो अब देखो सैलरी की बात करेंगे तो सबसे पहले मैं बात करता हूं कि बैंकों के अंदर अगर देखो आप लोग एज अ असिस्टेंट लेवल पे अपने करियर को शुरू करते हो बराबर, तो सुन लेना यहां पर आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा 26,000, लेकिन ये 26,000 देखो स्टार्टिंग सैलरी था आज के 3 महीने पहले बराबर, लेकिन अभी आज के 1.5 या 3 महीने पहले देखो इसके ऊपर एक रिवीजन बना बराबर। रिवीजन का मतलब एवरी ईयर ये सैलरी स्ट्रक्चर में चेंज होता है बराबर, आपको पता है गवर्नमेंट सेक्टर है तो कभी कम होने का तो नाम होगा ही नहीं, एवरी टाइम इंक्रीजिंग मोड में ही होगा बराबर। तो अभी रिवीजन होने के बाद ये असिस्टेंट पोजीशन की जो सैलरी है ना वो बढ़ के हो चुकी है 31,000 रुपीज पर मंथ, 31,000 रुपया पर मंथ, सुन लेना ये मिनिमम पे स्केल है चाहे आप कोई भी गवर्नमेंट सेक्टर की बैंक में जाते हो बराबर। और अगर मानो कोई बच्चा डायरेक्टली ऑफिसर लेवल पे अपने करियर की शुरुआत करता है तो पहले देखो बिफोर रिवीजन ऑफिसर लेवल का जो स्केल था ना वो मिनिमम 45,000 रुपीज पर मंथ था, लेकिन अभी इसके ऊपर रिवीजन हुआ है और रिवीजन होने के बाद ये सैलरी बढ़ के 54,000 रुपीज पर मंथ हो गया है। सुन लेना कितना, 54,000 रुपीज पर मंथ। अब आपको ही सोचना है कि आज मार्केट के अंदर हम जैसे फ्रेशर्स लोगों को डायरेक्टली बिना एक्सपीरियंस वाले लोगों को डायरेक्टली पहले महीने 31,000 रुपया 54,000 रुपीज पर मंथली देने वाला कौन मिले। और ऊपर से मैं तो बोलता हूं सैलरी अभी आपके लिए मैटर नहीं करेगा, आपके लिए जो मैटर करेगा ना वो है आपके जॉब की सिक्योरिटी और लॉन्ग टर्म फ्यूचर। तो ये गारंटी आपको गवर्नमेंट सेक्टर के अलावा कोई नहीं दे सकता। वंस यू स्टार्टेड, एक बार देखो सिस्टम में एंट्री होते लेते हो ना, मानो ऑफिसर लेवल से करियर को शुरुआत करते हो, 54,000 से शुरू होता है ना करियर, इसमें कभी भी 1% भी कम नहीं होता, ये ऑलवेज एवरी ईयर इसमें इंक्रीमेंट होता है हर साल। और आप बिलीव करो या नहीं करो आने वाले 5-15 साल के अंदर ये सैलरी है ना उसको आप 2-3 गुने लेवल पे देखते हो, ये गवर्नमेंट सेक्टर की औकात है बराबर। अब देखो आपको वैसे नहीं पता चले तो आप एक काम करिएगा, अगर ऐसा सोचते हो ना तो पहले आप उस लेवल के आदमी को जाके मिलिए, उनको पूछिएगा चलो मेरे पे भरोसा नहीं करूंगा। और मानो उसके पास भी नहीं जाना है तो नेट का जमाना है, गूगल का जमाना है, हर चीजें वहां आप एक्सप्लोर करोगे तो हर चीजें आपको वहां मिल जाएंगी बराबर। तो देखो सैलरी तो है ही है, लेकिन मैं आज भी समझता हूँ वो क्या है, सैलरी के ऊपर आप बिल्कुल मत जाइएगा। अगर आप अपने करियर की शुरुआत करते हो शुरुआत में 2 पैसा कम मिले वो चले, लेकिन ऐसा फ्यूचर चाहिए जो मुझे पीछे आने वाले 15-20-25 साल तक कोई टेंशन नहीं दे, वैसा मुझे कुछ करियर बनाना। पर अभी तो चलो मार्केट में हम नो डाउट एज अ सिविल इंजीनियर कहीं पर भी जाएंगे तो 5-15-25 हजार का कोई जॉब देने वाला मिल भी जाएगा, मेरी बात आपको समझ में आ रही है, लेकिन उसका लॉन्ग टर्म क्या है वो आपको सोच लेना है थोड़ा सा। अभी तो चलो भाई यंग है, शरीर अपना काम कर रहा है, 8 नहीं 10 नहीं 12 घंटा मेहनत कर लेंगे, लेकिन आपको वही सोचना है कि यही 12 घंटे मेहनत में आने वाले फ्यूचर में जब 40-45 साल का होऊंगा तब क्या कर पाऊंगा, वो सिचुएशन में क्या जहां पर भी हम काम कर रहे हैं वो क्या हमें श्योरिटी देगा, वो चीज के बारे में आपको खाली सोचना। समझ में आ रही मेरी बात? तो यहाँ पर देखो यही एक सबसे बड़ा एडवांटेज है, हम जनरली वही बोलते हैं बच्चे लोगों के कि आप लॉन्ग टर्म फ्यूचर के बारे में सोचिएगा, इनिशियल शॉर्ट टर्म गेन के पीछे भागने की जरूरत नहीं है, पीछे का करियर सेफ हो जाएगा तो कोई टेंशन नहीं है, चाहे कोई भी कोरोना पेंडेमिक आ जाए। आपने कभी नहीं सुना होगा कि कोई गवर्नमेंट सेक्टर के एम्प्लॉय की 1% भी सैलरी कभी रुकती है, कभी नहीं, कोई डिक्रीमेंट कुछ भी नहीं होगा बराबर। चलो तो ये चीज आपकी हो गई है, देखो बैंकिंग सेक्टर के अंदर ऐसे ऐसे आपके पास करियर ऑप्शन है। अब सेकंड चीज है देखो, एक ये रिक्रूटमेंट का बहुत बड़ा मैं एडवांटेज बताता हूं, पता है? अब ये रिक्रूटमेंट देखो मैंने इसलिए पहले टारगेट किया है क्योंकि आप लोग एक काम करना, गूगल पे जाके इतना सर्च करना, ये आपको नाम लिख रहा है, IBPS लिखना और उसके बाद लिखना IBPS कैलेंडर 2021। गूगल पे जाके आप इतना सर्च करोगे ना तो आपको एक सिंगल पेज का PDF फाइल मिलेगा। सुनिएगा, सिंपल मैं प्रोसीजर बता देता हूं जहां आप मेरे पे भरोसा करोगे बराबर। अब वो सिंगल पेज की PDF फाइल को आप ओपन करके देखोगे ना तो इन लोगों का रिक्रूटमेंट करने का सिस्टम इतना ट्रांसपेरेंट है, पता है कि ये जो 2021 के अंदर रिक्रूटमेंट होने वाला है ना
उसकी एग्जाम की डेट है ना, वो भी अभी से आ चुकी है। अभी से एग्जाम की डेट आ चुकी है, सुन लेना, ताकि कोई तैयारी करना वाला कोई बच्चा हो ना, वो निश्चिंत रहे, क्योंकि एग्जाम 100% आएगी, क्योंकि डेट भी अभी से आ चुका है। पर ऐसा नहीं है कि ये 2021 में हुआ है, ये सिस्टम है ना आईबीपीएस के रिक्रूटमेंट करने का, लास्ट 10 साल से चल रहा है। होता क्या है पता है, जब भी साल की शुरुआत होती है ना, तो जनवरी महीने के एंड में क्या होता है पता, ये लोग पूरे साल का कैलेंडर डिक्लेयर कर देते हैं, ताकि बच्चा तैयारी करना स्टार्ट कर दे, ताकि बच्चे को एक श्योरिटी मिले, बच्चे को एक गारंटी मिले कि हाँ रिक्रूटमेंट 100% आएगा। बाकी देखो भाई, जनरली दिमाग में टेंशन भी रहता है कि चलो सर हम तैयारी करना स्टार्ट करेंगे, बट वैकेंसी आएगी, रिक्रूटमेंट आएगा, उसका गारंटी क्या है? तो यहां आपको गारंटी मिलता है। और ऐसा नहीं है 2021 का कैलेंडर, आप गूगल पे जाके 2020 का कैलेंडर ढूंढना, 19 का ढूंढना, 18 का ढूंढना, 17 का ढूंढना, हर एक साल के कैलेंडर वहां पड़े, और इसके अंदर 1% का भी चेंज नहीं होता है। उन्होंने जो एग्जाम का तारीख लिखा है ना, वो फुल एंड फाइनल है। अब आप बिलीव नहीं करोगे, 2020 के अंदर इतना बड़ा कोरोना पेंडेमिक चल रहा था, उसके बावजूद भी पूरी इंडिया के अंदर कोई भी रिक्रूटमेंट ऐसी नहीं थी जिसकी एग्जाम ली गई, लेकिन बैंक रिक्रूटमेंट, ये जो आईबीपीएस का रिक्रूटमेंट है ना, उन्होंने पहले से कैलेंडर में बोला था कि 8वें महीने की 12 तारीख को हम एग्जाम लेंगे 2020 में, और बिना वेट किए जो भी कोरोना की गाइडलाइंस थी उसको पूरे को फॉलो करके एग्जाम ले लिया, बच्चों का रिजल्ट आ गया, बैंकों में पोस्टिंग आ गया, और उनका कहीं पहला सैलरी भी आ गया अभी रिसेंटली। अब आप सोचो सिस्टम कितना ट्रांसपेरेंट, समझ में, ये है ना एक सबसे बड़ा इसका देखो पॉजिटिव पॉइंट है ये रिक्रूटमेंट का। यानी कोई बच्चा चाहता है कि आने वाले 6 से 8 महीने के अंदर मुझे मेरा करियर बनाना है ना, तो उनके पास बिना वेट के ये सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है। क्यों? क्योंकि आने वाले, क्योंकि 6 से 8 महीने के अंदर पूरा रिक्रूटमेंट खत्म होके आपको पोस्टिंग भी दे देते ये लोग, बराबर। जैसे मानो आप लोग देखना, मैंने बोला ना कि आईबीपीएस कैलेंडर 2021 को आप सर्च करिएगा, अब वो कैलेंडर को आप देखोगे ना, तो आपका पहला एग्जाम है ना वो 8वें महीने की 1 तारीख को है। तो इसका मतलब ये हुआ कि देखो यहां पर अभी मेरे साथ जितने भी बच्चे जुड़े हैं वो 8वें महीने तक ग्रेजुएट होंगे कि नहीं होंगे, हाँ कंफर्म होंगे। इसका मतलब ये आपके पास देखो पहली अपॉर्चुनिटी होनी चाहिए आफ्टर ग्रेजुएशन, सीधा यहां ग्रेजुएशन खत्म होगा और 8वें महीने में आपके पास एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी होगी जहां आप अपने आप को गवर्नमेंट सेक्टर में देख सकते हो। अब 8वें महीने में एग्जाम होगा तो उसका पोस्टिंग आएगा, उन लोगों ने क्लियर बोला है कि फरवरी के अंदर पोस्टिंग आ जाएगा। यानी आप सोचो 6 महीने के अंदर पूरा रिक्रूटमेंट खत्म हो जाता है, फॉर्म भरने से लेके एग्जाम लेने से लेके एग्जाम का रिजल्ट वगैरह सब कुछ डिक्लेयर होके फाइनली आपका पोस्टिंग आ जाता है। ये एक सबसे बड़ा पॉजिटिव आउटकम है, समझ में आ गई मेरी बात? तो ये आपका हो गया देखो पूरे बैंकिंग सेक्टर में इस हिसाब से इंडिया के अंदर रिक्रूटमेंट होता है। अब हो सकता है भाई देखो सैलरी के बारे में मान लो कि अभी आपको हो सकता है कि इतना भरोसा नहीं बैठे, बराबर, अभी आपको ऐसा लगे कि 31,000 जो मैं बता रहा हूं उसकी वैल्यू हो सकता है अभी आपको नहीं पता चले, क्योंकि अभी हम मार्केट में जॉब लेने नहीं गए। 31,000 और 54,000 की मार्केट में क्या वैल्यू है ना, वो तो जब हम खुद जाएंगे ना मार्केट में 2 पैसा कमाने तब आपको पता चलेगा, अभी नहीं लगेगा उसका कोई वैल्यू, बराबर। हाँ तो ये कुछ चीजें तो देखो ऐसी होगी जो आप प्रैक्टिकली तो सुनोगे लेकिन फील नहीं करोगे। ये फील तो तभी होगा जब हमें अपनी वैल्यू मार्केट में जाएंगे ना, जब पता चलेगी ना, तब लगेगा 31,000 और 54,000 का क्या वैल्यू होता है, अभी नहीं चले क्योंकि अभी तो हम इंजीनियर्स लोग हैं, बराबर ना। ऐसा जनरली होता है बहुत बच्चों के साथ। चलो तो ये आपका हो गया देखो पहला रिक्रूटमेंट है वो बैंक रिक्रूटमेंट है। उसके बाद देखो मैं दूसरे रिक्रूटमेंट पे बात करता हूं, वो है इंश्योरेंस का रिक्रूटमेंट, सुन लेना। अब इंश्योरेंस के अंदर तो आपने नाम सुना होगा LIC, लाइफ इंडिया कॉर्पोरेशन, बराबर। गूगल पे जाके सर्च करना 2019 के अंदर LIC ने कितने लोगों को रिक्रूट किया। सिंगल LIC के अंदर 2019 के अंदर
लगभग 16,500 लोगों को रिक्रूट किया, मेरा वर्ड नहीं है, आप गूगल पर ये नंबर को वेरीफाई कर लेना। अकेले LIC ने 16,500 लोगों को रिक्रूट किया विथ अ स्टार्टिंग सैलरी ऑफ 31,000 रुपीज पर मंथ। दो पोस्ट आई थी, एक असिस्टेंट आई थी और दूसरी बनी थी वो ADO, यानी कि उसको बोलेंगे अप्रेंटिस डेवलपमेंट ऑफिसर, जिसका स्टार्टिंग सैलरी था 38,000 रुपीज पर मंथ। अब आप सोचिए इतना बड़ा रिक्रूटमेंट इंश्योरेंस सेक्टर में भी होता है। आपने देखो नाम LIC तो सब जानते होंगे, उसके अलावा बहुत सारी गवर्नमेंट इंश्योरेंस कंपनी है, जैसे आपने नाम देखो यहाँ दिख रहा है आपकी स्क्रीन के ऊपर NISCL, न्यू इंडिया एश्योरेंस कंपनी लिमिटेड, आपको दिख रहा है OICL, ओरिएंटल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड, आपको दिख रहा है UIIC, यूनाइटेड इंडिया इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड, और आपको दिख रहा NISCL, नेशनल इंश्योरेंस कंपनी लिमिटेड। तो ये सारी क्या है, गवर्नमेंट इंश्योरेंस कंपनी है। तो यहां पर भी देखो क्या होता है, हर साल रिक्रूटमेंट होता है, लेकिन इनका कैसा है पता है, बैंकों की तरह कैलेंडर नहीं होता है, इनको जब भी जरूरत पड़े ना तब रिक्रूटमेंट निकालेंगे। मानो आज हम लोग बात कर रहे हैं पर मानो कल LIC का रिक्रूटमेंट भी आ जाए, हमें नहीं पता है। यानी ये सब रिक्रूटमेंट में तो क्या होता है कि आपको अपने आप को एक लेवल पे रेडी रखना है, जब भी रिक्रूटमेंट आता है ना तब हम उसको टारगेट करेंगे। और इसके अंदर भी सुन लेना, जो सैलरी का स्केल है ना वो गवर्नमेंट सेक्टर में, आप कोई भी सेक्टर में चलते हो, असिस्टेंट यानी कि क्लेरिकल लेवल पे मैंने जो बोला 30-31,000 रुपया मिनिमम होता है, और ऑफिसर लेवल पे मिनिमम, ये जो वेजेस आपको यहाँ दिख रहे हैं वो पुराने हैं बिफोर रिवीजन वाले, बराबर। तो ऑफिसर लेवल पे मिनिमम 54,000 से लेके ऊपर से मिनिमम 54,000 का स्केल होता है। यहां पर भी देखो दो पोस्ट बनती है, एक बनता है वो असिस्टेंट जिसको हम क्लेरिकल पोजीशन बोलते हैं, और दूसरा बनता है AO, AO का फुल फॉर्म होता है एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर। डन। सेकंड चीज है देखो भाई, इंश्योरेंस कंपनी में जाने का बिल्कुल मतलब ऐसा नहीं होता है कि वहां जाके आपको पॉलिसी बेचनी है। कुछ बच्चों के दिमाग में ऐसी भी मेंटालिटी होती है क्या कि सर वहां जाके क्या मुझे पॉलिसी बेचनी पड़ेगी? नहीं नहीं नहीं, पॉलिसी बेचने का तो काम एजेंट करता है, हम एजेंट नहीं बन रहे यहाँ पर। तो जैसे बैंकों में आपको क्या मिलेगा, एक जो बैंकों के अंदर जिस टाइप की जॉब होती है ना उसी टाइप का आपका जॉब प्रोफाइल होगा। कोई मार्केटिंग नहीं करना है, कोई पॉलिसी नहीं बेचनी है, मेरी बात आपको समझ में आ रही, बराबर। अब इसके लिए तो जैसे बैंकों रिक्रूटमेंट करती है एक कॉमन एग्जाम लेती है ना, तो सेम रिक्रूटमेंट यहाँ फॉलो किया जाता है, वही एग्जाम ली जाएगी, उसमें वही 5 सब्जेक्ट आएंगे और एग्जाम के ऊपर से आपका फाइनली सिलेक्शन होगा और आपको पोस्टिंग दिया जाता है। ओके? तो ये आपका हो गया दूसरा रिक्रूटमेंट जिसको बोलेंगे इंश्योरेंस रिक्रूटमेंट। उसके अलावा देखो और आपके पास बहुत सारी अपॉर्चुनिटी, देखिएगा। अब बात करते थोड़ा सा स्टेट गवर्नमेंट की, बात कर लेते। चलो ये मैंने देखो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर दो बड़े रिक्रूटमेंट बता दिए, अब तीसरा जो बड़ा रिक्रूटमेंट होता है वो स्टेट गवर्नमेंट की ओर से होता है, बराबर। जैसे आपने देखो नाम सुना होगा, ये बहुत सारी पोस्ट आपको दिख रही है, बराबर। अगर मानो कोई बच्चा 12वीं पास बच्चा है, वो यहाँ पर जितनी भी पोस्ट आपको दिख रही है, देखो ये जूनियर क्लर्क दिख रहा है, तलाटी कम मंत्री दिख रहा है, कांस्टेबल दिख रहा है, पुलिस कांस्टेबल आप जानते हो, रेवेन्यू तलाटी है, बिन सचिव वाले क्लर्क है, तो इतनी सारी पोस्ट है ना उसको आप लोग यहाँ पर टारगेट कर सकते हो। और क्वालिफिकेशन तो कैंडिडेट का खाली ग्रेजुएट होना जरूरी है, बराबर। तो ये जितनी भी सारी वैकेंसी है ना वो 12th पास के बेसिस पे आती है, यानी बच्चों का ग्रेजुएट होना जरूरी नहीं है, अगर 12वीं पास भी बच्चा होता है ना तो ये वैकेंसी को टारगेट कर सकता है। पर अगर मानो कोई बच्चा चाहता है कि सर उससे भी कोई बड़ी पोस्ट मुझे चाहिए, तो देखिएगा यहाँ पर आपके पास जो बच्चे ग्रेजुएट है उनके लिए, तो उनके लिए ये सारी अपॉर्चुनिटीज है। जहां पर देखो आपने नाम सुना होगा GPSC क्लास 1-2 ऑफिसर, नाम सुना है GPSC रिक्रूटमेंट, आपने नाम सुना होगा ना। हाँ, ये GPSC है वो क्या है, गुजरात पब्लिक सर्विस कमीशन, बराबर, जिसके अंदर हर साल क्लास 1-2 लेवल के ऑफिसर को रिक्रूट करते हैं, जिसका अब भी रिसेंटली एग्जाम गया, ये संडे के दिन किसी को पता होगा, कोई देके आया तो पता चला होगा, बराबर। तो हर साल इसमें, अब देखो इसमें कौन कौन सी पोस्ट आती है, तो आपने भी नाम सुना होगा डेप्यूटी कलेक्टर, सुनना, बड़ी बड़े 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 प्रोफाइल, आपने नाम सुना होगा मामलतदार, आपने नाम सुना होगा सेक्शन ऑफिसर,
आपने नाम सुना होगा तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर। देखो खाली हमने नाम सुने हैं लेकिन उसकी मार्केट में क्या वैल्यू है, उनका क्या मान है, उनका क्या सम्मान है ना, वो हम खाली बातें करें ना उनसे पता नहीं चले। बराबर, इनकी मार्केट में क्या वैल्यू होती है ना, वो तो आपको तभी पता चले जब आप उस लेवल के आदमी को जाके पहले तो मिलो। बराबर, हाँ वहीं से आपको डेस्परेशन मिलेगा कि ऐसा कुछ भी लाइफ में कर सकते हैं। एक मामलतदार की क्या वैल्यू होती है ना, वो हम खाली बातों से एक्सप्रेस नहीं कर सकते, उसके लिए तो आपको मामलतदार को जाके एक बार मिलना है। पर ऐसा विचार तो हमारे दिमाग में कभी आता नहीं। हम पीआई के बारे में सुनते, पुलिस इंस्पेक्टर के बारे में सुनते, पर कभी ऐसा दिमाग में विचार नहीं आता है कि पुलिस इंस्पेक्टर अगर मुझे बनना है तो क्या, एक पीआई की क्या वैल्यू होती है, वो ऐसे थोड़ी पता चलेगा। हम बातें करेंगे, एक बार उस लेवल के पीआई को जाके मिलो तब आपको पता चले हो ऐसा भी एक करियर हम बना सकते हैं। डन। और दूसरा देखो, और अभी आपको पता चला रिसेंटली पुलिस डिपार्टमेंट के अंदर, अब भी रिसेंटली पता है ना, लगभग काफी लोगों को पता होगा, लगभग 1350 पीएसआई और एएसआई का अभी रिक्रूटमेंट आया है जिसका फॉर्म भरना चालू है और अप्रैल महीने के अंदर उनका कई फिजिकल टेस्ट होने वाला है। अभी जस्ट आया हुआ रिक्रूटमेंट, लगभग 1400 लोगों को रिक्रूटमेंट करने वाले है गुजरात पुलिस डिपार्टमेंट, 1400 जितने पीएसआई। समझ में आ रही मेरी बात? अब एक पीएसआई की क्या वैल्यू है हम ऐसे नहीं समझेंगे, तो उसके लिए एक बार पुलिस स्टेशन पे जाके मिलो उनको तो पता चलेगा उसकी वैल्यू क्या। ना तो देखो ये भाई स्टेट गवर्नमेंट को टारगेट करने का मतलब होता है, अगर कोई बच्चा चाहता है ना कि मुझे पावर, मान सम्मान और एक पावर। देखो भाई पैसा तो मिलेगा ही मिलेगा, पैसा मैटर नहीं करता, यहां तो मैटर करता है ना वो एक पावर, कुछ ऐसा करे, कुछ मेरे हाथ में होना चाहिए। तो ये सारी इतनी बड़ी बड़ी पोस्ट है, बराबर। और ये पोस्ट की वैल्यू मैं वापिस अभी भी बोल रहा हूं, हमें अभी नहीं पता चले। एक तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर, हम उसको खाली नाम देख के छोड़ देते भाई तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर, लेकिन एक टीडीओ क्या करेगा ना, वो तो आप वहां उस तालुका में जाके उनको मिलो तो पता चले एक तालुका डेवलपमेंट ऑफिसर का मतलब क्या होता। समझ में आ रहा? तो इतनी सारी जो पोस्ट आपको यहाँ पर दिख रही है उसको भी आप टारगेट कर सकते हो। सुन लेना, हर साल इनके अंदर भी कम से कम कितनी 2,000 से 4,000 वैकेंसी हर साल इसमें भी निकलती है। बराबर। और इसके लिए भी देखो बच्चों को ग्रेजुएट होना जरूरी होता है। बराबर। हाँ, अब इसमें भी देखो, जैसे बैंकों और इंश्योरेंस में रिक्रूटमेंट होता है, जैसे एग्जाम ली जाती है ना, सेम सिस्टम यहाँ पर भी फॉलो करते हैं। बराबर। लेकिन इसका जो सिलेबस है ना वो थोड़ा अलग है। इसमें क्या पूछा जाता है पता है? एग्जाम तो ये भी पूरा ऑब्जेक्टिव टाइप ही होता है, लेकिन इसके अंदर क्या होता है पता है? तो आप अपने स्कूल के अंदर स्टैंडर्ड 6 से लेके स्टैंडर्ड 10th तक जो टेक्स्ट बुक पढ़े हो ना, ये इसका पूरा सिलेबस है। जिसके अंदर देखो, आप लोग स्कूल में पढ़े होंगे जियोग्राफी, पढ़े होंगे भूगोल, स्कूल में आपको हिस्ट्री पढ़ाया होगा इतिहास, स्कूल में आप लोग गुजराती ग्रामर पढ़े होंगे, स्कूल में आपको इंग्लिश का ग्रामर पढ़ाया होगा। समझ में आ रहा? तो ये चीजें है ना इसका पूरा सिलेबस। समझ में आ रही? अब देखो, कभी कभी तो ये चीजों की हम तैयारी करेंगे ना, एट दैट टाइम वी रियलाइज द वैल्यू ऑफ स्कूल। स्कूल की क्या वैल्यू है लाइफ में, आज तक पता नहीं चला कि स्कूल में 12 साल मुझे क्यों पढ़ाया गया। तो इसकी भी वैल्यू है, लेकिन फर्क इतना है कि हम उसकी वैल्यू क्या है ना, वो आज तक हमें कोई बताने वाला मिला नहीं है। ये रियलिटी है। समझ में आ रही? और जब ये चीजों के पीछे भागेंगे ना, तब हमें पता चलेगा नहीं नहीं वास्तव में इसकी बहुत वैल्यू है। लेकिन फर्क इतना है, कभी स्कूल के टीचर ने हमें आज तक ऐसा नहीं बताया कि बेटा कल उठ के तू मामलतदार बनेगा, कल उठ के तू डेप्यूटी कलेक्टर बनेगा ना, तो उसकी एग्जाम में ये सब चीजें पूछी जाएगी। इतना फर्क है, बाकी आपको सब पता है। समझ में आ रही मेरी बात? तो ऐसी बड़ी बड़ी रिक्रूटमेंट का भी आप एक बहुत अच्छा हिस्सा बन सकते हो और अपने आप को वहां तक प्रोजेक्ट कर सकते हो। इसके अंदर एक और स्पेशल रिक्रूटमेंट हर साल पीआई का भी आता है, सुन लेना। बराबर। ये गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर जितनी भी बड़ी बड़ी पोस्टें होती है ना, सुन लेना, इनका डायरेक्ट रिक्रूटमेंट होता है। ये लोग कभी भी आपने ऐसा नहीं सुना होगा कि कोई कॉलेज और यूनिवर्सिटी में रिक्रूटमेंट करने के लिए जाते, बिल्कुल नहीं। गवर्नमेंट सेक्टर का देखो काम ऐसा है, उनको तो आप जैसे पढ़े लिखे लोगों की जरूरत है, लेकिन
वो हमारा कभी सामने से अप्रोच नहीं करते। समझ में आ रही मेरी बात? वो हमारा बिल्कुल भी कभी भी सामने से अप्रोच नहीं करते हैं। वो तो ओपन रिक्रूटमेंट निकालेंगे, क्या करेंगे, ओपन रिक्रूटमेंट निकालेंगे, डन, और आपको चैलेंज करेंगे, अगर आपको आना है तो आप आइए। जबकि प्राइवेट सेक्टर का काम है ना, वो कुछ अलग है। अगर उनकी जरूरत है तो वो लोग क्या करेंगे, आपको सामने से अप्रोच करेंगे, न्यूज़पेपर में एडवर्टाइज देंगे, ये वगैरह सब कुछ करेंगे। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं होता है, बराबर। यहाँ एक ओपन रिक्रूटमेंट आता है, जिनके एक एग्जाम ली जाती है और एग्जाम के थ्रू बच्चों को रिक्रूट किया जाता है। ये सिंपल प्रोसेस है। समझ में आ गई मेरी बात? अब देखो, इसके अलावा तो ये मैंने आपको स्टेट गवर्नमेंट के अंदर इतनी बड़ी बड़ी पोस्ट है ना, उसके बारे में आपको थोड़ा सा बेसिक इंट्रोडक्शन दे दिया कि आप चाहो तो इसको भी एज अ करियर देख सकते हो। एक पुलिस इंस्पेक्टर, एक मामलतदार, एक डेप्यूटी कलेक्टर, ये सब चीजों आप अपनी लाइफ में वहां अपने करियर को ले जा सकते हो। लेकिन एज आई टोल्ड यू बिफोर, क्या पहले तो हमें इस चीजों के बारे में सोचना पड़ेगा और उस लेवल के आदमी को मिलना पड़ेगा, तब जाके एक जुनून मिलेगा, तब जाके एक डेस्परेशन मिलेगा। बाकी खाली बातें करने से कुछ भी नहीं होगा। बाकी होगा क्या, अभी बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन दो दिन के बाद वापस ये सब चीजें ना भूल जाएंगे। भाई होगा, ठीक है, कोई आया होगा लाइव वेबिनार देके, आया चला गया, वापस वो दिमाग से वही चला जाए, बराबर। तो बहुत सारी देखो ऐसी चीजें, भाई ऐसा नहीं है कि भाई मैं सिविल इंजीनियरिंग के अंदर आया हूं तो मेरे लिए सिविल इंजीनियरिंग ही सब कुछ है, नहीं। बहुत सारी चीजें आप अपनी लाइफ में हटके कर सकते हो। इसके अलावा देखो और बहुत सारे रिक्रूटमेंट रहते हैं। एक यूपीएससी का रिक्रूटमेंट आता है, लेकिन अभी देखो मैंने क्लियर पहले बोला है कि अभी इतना टाइम नहीं होगा कि मैं हर चीजों को डिटेल में कवर कर पाऊं। यूपीएससी का रिक्रूटमेंट आता है, उसके अलावा एक और रिक्रूटमेंट आता है, उसको बोलेंगे एसएससी रिक्रूटमेंट, आपने नाम सुना होगा, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। अब ये स्टाफ सिलेक्शन कमीशन क्या होता है पता है? तो जैसे मानो सेंट्रल लेवल पे बहुत बड़े बड़े डिपार्टमेंट है, जैसे सीबीआई, आपने नाम सुना होगा, सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन, आपने नाम सुना होगा आईबी, इंटेलिजेंस ब्यूरो, आपने नाम सुना होगा मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, ऐसे बहुत बड़े बड़े डिपार्टमेंट है सेंट्रल लेवल पे। तो उसके अंदर भी जो रिक्रूटमेंट होता है ना, वो कौन करता है? वो एसएससी करता है। आपने नाम सुना होगा देखो इनकम टैक्स ऑफिसर। डेली हम लोग देखो इतने बड़े बड़े हाई प्रोफाइल लोगों का नाम सुनते हैं, लेकिन हमारे दिमाग में ऐसा विचार आज तक कभी नहीं आया कि मुझे मेरी लाइफ में इनकम टैक्स ऑफिसर बनना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, बराबर। तो ये लोगों को कभी भी कोई यूनिवर्सिटी कॉलेज से रिक्रूट नहीं किया जाता। अभी मैं बता देता हूँ, गवर्नमेंट सेक्टर में अगर आप करियर चाहते हो ना, तो उसका अलवेज ओपन रिक्रूटमेंट होता है, अलवेज। और हर साल एसएससी के थ्रू, आप मानोगे या नहीं मानोगे, कम से कम 30,000 से लेके 35,000 लोगों को हर साल एसएससी के थ्रू रिक्रूट किया जाता है, डन। और इसके अंदर भी जैसे मैंने आपको बैंक एग्जामिनेशन के बारे में बताया ना, वैसे ही क्या होता है, एक कॉमन एग्जाम ली जाती है और उसके थ्रू बच्चों को रिक्रूट किया जाता है, डन। और सेकेंड चीज है भी देखो, गूगल का जमाना है तो थोड़ा हमें अपने आप को एक्सप्लोर करना पड़ेगा, बराबर। लेकिन रियलिटी ये है कि आज पहली तो चीज है कि हम ऐसी चीजों के बारे में सोचेंगे तो होगा ना। पहले तो देखो मैं समझता हूं ना, हम गुजरात वाले बच्चों के साथ सबसे बड़ा पंगा कहाँ है पता है? लैक ऑफ अवेयरनेस। कोई गाइड करने वाला नहीं कि ऐसा कुछ कर सकते। और दूसरा सबसे बड़ा रीजन देखो, मैं समझता हूँ कि गुजरात वाले बच्चे हैं ना, वो जनरली गवर्नमेंट सेक्टर में आपको कम मिलते हैं ना, तो उसके पीछे का दूसरा भी एक रीजन मैं ये समझता हूँ कि हम लोग क्या करते हैं पता है, ये जो गवर्नमेंट सेक्टर है ना, उसको अपने करियर का लास्ट ऑप्शन बनाते हैं। लास्ट ऑप्शन बनाने का मतलब क्या है, समझ में आ रहा है? जब लाइफ में अपने को लगता है अब मेरे से कुछ नहीं होने वाला है, जैसे अभी आप लोग सिविल इंजीनियर हो, कल मार्केट में जाओगे, जॉब ढूंढोगे, अच्छी जॉब करोगे, 5-15 महीना जॉब करने के बाद कहीं सडनली रियलाइज होता है, वो बोलते हैं ना हृदय परिवर्तन, आप सडनली आपको रियलाइज होता है कि नहीं नहीं यार, इसमें तो मजा नहीं आ रहा, कुछ हटके करना पड़ेगा। तब हमारे दिमाग में विचार आता है कि चलो एक काम करते, अब मैं गवर्नमेंट सेक्टर को टारगेट करूं। यानी हमने क्या किया, करियर का लास्ट ऑप्शन बनाने का सोचा। गुजरात वाले बच्चे और देखो बाकी स्टेट वाले बच्चों में इतना फर्क है,
इसलिए आज यही सबसे बड़ा रीजन है कि आप बड़े बड़े गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर बड़े बड़े गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में जाओगे ना, यू विल फाइंड वेरी वेरी लेस गुजराती पीपल, बहुत कम गुजराती पीपल मिलेगी। चाहे आप इवन रेलवे के अंदर जाओ, चाहे बड़ी बड़ी बैंकों में जाओ, हर जगह आपको बाहर के स्टेट वाले लोगों के ही दर्शन होंगे। क्यों? क्योंकि वहां कुछ बात अलग है। वहां गवर्नमेंट सेक्टर में जाना है ना, एक सबसे पहले बच्चों की प्रायोरिटी होती है। जब बच्चा 12वीं में आता है ना, कॉलेज के फर्स्ट ईयर में आता है ना, तब से उनका माइंडसेट पहले से फिट होता है कि मुझे पुलिस इंस्पेक्टर बनना है, मुझे बैंक ऑफिसर बनना है, मुझे इनकम टैक्स ऑफिसर बनना है। वो पहले से डिटरमाइन होती कि मुझे यही करना है। और हम लोग इसको करियर का लास्ट ऑप्शन बनाते हैं कि भाई अब लगता है अब कुछ होने वाला नहीं है, तब ये चीजों के बारे में सोचते। कितना फर्क है, समझ में आ रही मेरी बात? डन है। तो अब देखो, बिल्कुल भी मैं ज्यादा टाइम नहीं लूंगा। सेकंड चीज है, देखो जो बैंकों का मैंने आपको रिक्रूटमेंट बताया है, तो उसके अंदर सुन लेना, अभी से ऑलरेडी एग्जाम का डेट आ गया है। अब फॉर्म भरना कहाँ होगा, कब स्टार्ट होगा, उसके बारे में मैं 2 मिनट आपको बता दूं। तो ये इनका जो फॉर्म होगा ना, वो जनरली जून महीने के अंदर फॉर्म आएगा। 8वें महीने जब भी एग्जाम होती है ना, उसके डेट से 2 महीने पहले फॉर्म भरना स्टार्ट होता है, बराबर। तो लगभग आप एक्सपेक्ट करोगे 6ठे महीने के अंदर वो बैंक एग्जामिनेशन के फॉर्म आएंगे, आपको ऑनलाइन फॉर्म भरना रहेगा, और उसके बाद आप लोग वो रिक्रूटमेंट का हिस्सा हो सकते हो। समझ में आ गई मेरी बात? और सेकंड चीज ये सुन लेना, इसके लिए कितनी तैयारी करनी चाहिए, 1 मिनट बात करके सेशन को खत्म करते हैं, देखिएगा। अब मैं देखो एक प्रैक्टिकल एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे आज हम लोग 4 साल कॉलेज कर रहे हैं, अब साल में 365 दिन है, मान लो 365 तो नहीं लेकिन हम 200 दिन तो आते हैं, हाँ 200 दिन तो आते हैं। और ऑन एन एवरेज हम मानते हैं कि जब भी आप कॉलेज जाते हो तो 6 घंटा आपका आने जाने का पढ़ने का एवरेज टाइम है, बराबर, ऐसा आप समझ के चलो। अब आप सोचो, एक साल में अगर हम 200 दिन जाते हैं और रोज के 6 घंटे स्पेंड करते हैं, तो एक साल में टोटल 1200 घंटे हुए। अब ये 1200 घंटे है, ऐसे 4 साल है, 4800 घंटे हुए। ये 4800 घंटे का खाली आप क्या करो पता है? खाली 10% सुन लेना, रिक्वायरमेंट कितनी है, खाली 10%। अगर 10% ये चीजों के पीछे आप लगा देते हो, यानी कि 480 घंटा, 4800 घंटे का 10% 480 घंटा, अगर इतना टाइम भी आप अपने ये करियर के लिए लगा देते हो ना, तो मैं आपको 100% श्योरिटी देता हूं कि गवर्नमेंट सेक्टर के अंदर जाने के लिए आपको कोई नहीं रोक सकता। लेकिन थोड़ा सा तैयारी करना पड़ेगा, थोड़ा सा इनपुट डालना पड़ेगा। खाली एग्जाम का फॉर्म भरने से एग्जाम क्लियर नहीं हो जाएगी, सुन लेना। कुछ बच्चों की मेंटालिटी ऐसी भी होती है, क्या करते हैं पता है, पता चलता है तो सोचते हैं चलो भाई फॉर्म तो भरी गई है, देखेंगे एग्जाम में जो होगा वो। ऐसा नहीं है, खाली फॉर्म भर के एग्जाम देने जाने से अगर पास हो जाता है तो आज कोई भी बच्चा गवर्नमेंट सेक्टर को छोड़ता नहीं, सीधा हिसाब है। लेकिन ऐसा नहीं होता, थोड़ा सा इनपुट डालना पड़ेगा। और कितना? तो मैंने आपको बोला, खाली आप जितना भी इंजीनियरिंग में टाइम दे रहे हो ना, उसका 10% दे दो, डन। और मुझे नहीं लग रहा है कि हम जैसे कितने भी बड़े कोई भी कॉलेज में कोई बच्चा पढ़ता हो, वो पूरे दिन में 2 घंटा अपने करियर के लिए नहीं निकाल पाए, ऐसा मैं नहीं समझता हूं। यहां से भी अगर आप लोग देखो डेली घर पे 2 घंटा अगर ये चीजों के पीछे देना स्टार्ट कर देते हो ना, तो आने वाले 5 से 7 महीने के अंदर हम अपने आप को उस लेवल पे प्रिपेयर कर सकते हैं जहां हमारे लिए ये गवर्नमेंट जॉब निकालना बहुत आसान हो जाएगा। तो बस इतनी मेहनत की जरूरत है, डन। सो पहला तो काम देखो, चीजों को थोड़ा एक्सप्लोर करो, बाकी कोई टेंशन लेना नहीं है। सेकेंड चीज, अगर मानो आपको इसके रिगार्डिंग और भी कोई इंफॉर्मेशन चाहिए, बहुत डिटेल में समझना है, तो आप क्या कर सकते हो, तो हम लोगों का डेफिनेटली कॉन्टेक्ट कर सकते हो। पूरे दिन यहाँ पर हम लोग करियर काउंसलिंग करते हैं, जहां पर ये चीजों के अंदर बहुत डिटेल में आपको गाइड करेंगे, बराबर। तो वो आपको एक बार मैडम वगैरह या निकुंज सर है वो एक बार बता देंगे, या तो फिर लास्ट में आपकी कोई क्वेरी होगी तो आप मुझे पूछ लें, ओके? चलो, तो अब बिल्कुल ज्यादा टाइम नहीं ले रहा हूं, क्योंकि मुझे पता है मैंने एज आई कमिटेड यू लगभग 50 से 55 मिनट में सेशन को खत्म करेंगे, और लगभग 11:05 हो रहा है, बराबर। चलो, तो लास्ट के अंदर एक छोटी सी मोटिवेशन कोट के साथ में सेशन को खत्म करूंगा। सपने उन्हीं के सच होते हैं जिनके सपनों में जान होती है, सपने उन्हीं के सच होते हैं जिनके सपनों में जान होती है। यहाँ पंखों से कुछ नहीं होता,
यहाँ पंखों से कुछ नहीं होता, यहाँ हौसलों से उड़ान होती है, यहाँ हौसलों से उड़ान होती है। तो हम सब लोगों को भी एक ऐसा हौसला रखना है जहां पर बिना पंख भी हम अपने करियर को बहुत अच्छे अच्छी जगह पर लेके जाए। वैसी सबको मेरी ओर से शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट, और सब लोग अपने करियर में बहुत आगे बढ़ो और एक बहुत अच्छी सी गवर्नमेंट जॉब लेके जाइए। वैसी मेरी ओर से सबको बहुत बहुत सारी शुभकामनाएं। अब आपके कोई डाउट्स हो, कुछ क्वेरी हो, तो यू कैन डेफिनेटली रेज योर डाउट्स एंड क्वेरी इन अ मैसेज बॉक्स, एक बार पूछ सकते हो आप। एनीवन, एनी डाउट्स, किसी को कुछ डाउट है क्या? देन यू कैन रेज योर हैंड और यू कैन सिंपली राइट इन चैट बॉक्स। एनीवन? No, I think किसी को कुछ डाउट नहीं है। चलो, इसके अलावा भी अगर कुछ डाउट्स आता है तो यू कैन डेफिनेटली कॉन्टेक्ट टू अस, हम लोगों तक पहुंच सकते हो। बराबर, मैडम है, निकुन सर है, वो लोग आपकी डेफिनेटली हेल्प करेंगे हम लोगों तक पहुंचने की। और आप बिंदास अपने करियर का कहीं पर भी काउंसलिंग करना हो तो आप आ सकते हो। ओके, चलो, तो लास्ट में सब लोगों का अगेन मैं हेमंत शाह बहुत बहुत तहो दिल से शुक्रिया करूंगा कि आप लोगों ने इतना अच्छा टाइम दिया। एंड फाइनली अगेन प्रिंसिपल सर एज वेल एज मैडम एज वेल एज निकुन सर, उन सब लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि एक अच्छी मुझे अपॉर्चुनिटी दी अपने आप को आपके सामने रिप्रेजेंट करने की। ओके, तो थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच हेमंत सर फॉर सच वंडरफुल सेशन टू मेक अवेयर आवर स्टूडेंट्स रिगार्डिंग प्रेजेंट सिनेरियो एंड अपॉर्चुनिटीज। आई टेक प्रिविलेज टू कन्वे वर्ड ऑफ थैंक्स टू अवर स्पीकर हेमंत सर फॉर स्पेयरिंग योर वैल्यूएबल टाइम फॉर योर from your busy schedule. I would like to thank our Vidyapati Trust, Principal Sir, Dr. Piyush Jain Sir, Department Head, Mr. Kev Shah Sir, Training and Placement Officer, Dr. Damyanti Ji Badga Ma'am, for organizing this event. I would like to thank our TNP team and all faculty members for their help and support for this successful execution of this program. Thank you, dear students and other audience for joining this session. Thank you, sir. Here our session is closed and we will see you all for that 2 p.m. session. Thank you so much. बहुत मजा आया, लगभग almost बच्चे last तक जुड़े रहे, वो session का सबसे interesting part था. Thank you है ना? हाँ, thank you, sir. Okay, you all can left now. We will see you at 2 p.m. session. Thank you. લેફ્ટ થઈ શકો છો, 2 વાગે મળીશું. ઓકે સર. લેફ્ટ થઈ શકો છો બધા. થેન્ક યુ. તમારાથી અવાજ છે મને જવાબો માની જવાબ આપવાનો છે.